हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी यूट्यूब चैनल आपका हेल्थ गुरु में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले कफ की ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं ऐसी ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ कि जिनके जरिए आप कफ की ट्रीटमेंट घर बैठे ही कर पाओगे, बिना किसी खर्चे के, बिना किसी दवाई के और बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको मैं एक्यूप्रेशर पॉइंट से यह थेरापी बताने वाला हूँ। दोस्तों, पहले जान लेते हैं कि कफ एग्जैक्टली होता क्या है। दोस्तों, कफ हमारे शरीर का प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है कि जिनके जरिए हमारे फेफड़े में, हमारे लंग्स में जो भी टॉक्सिन्स जम गए उनको बाहर निकालने का एफर्ट शरीर करता है, जिससे शरीर को ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंच पाए। इसलिए कफ जो प्रोसेस है वो हमारे लिए, हमारे शरीर के लिए अच्छी बात मानी जाती है। अगर कफ को हम स्टॉप कर देंगे तो जो भी कफ मटेरियल है वह हमारे फेफड़े में जम जाएगा और लंबे समय के बाद वह अलग अलग लंबी बीमारियां पैदा करता है, जैसे कि अस्थमा और अलग अलग जॉइंट्स पेन और बहुत सारी ऐसी बीमारियां पैदा करता है। इसलिए कफ अगर हो रहा है तो उनको रोकना नहीं है, पर यहाँ पर हमें हमारे फेफड़े को स्ट्रॉन्ग बनाना है ताकि वह कफ को इजीली बाहर निकाल पाए। हमारे शरीर में जो भी ठंडी बढ़ गई है उनको कम करना है, या तो फिर गर्मी बढ़ गई है उनको कम करना है, या तो फिर हमारे शरीर में जो भी ज़्यादा कफ बढ़ गया है वह ज़्यादा नहीं बने, वैसी प्रोसेस शुरू कर देनी है, वैसी ट्रीटमेंट करनी है। तो यहाँ पर हमें जो यहाँ पर मैं ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ वह कफ को रोकने के लिए नहीं है, पर वह कफ को कैसे आप इजीली बाहर निकाल पाओगे और थोड़े दिनों के बाद वह कफ, आपका कफ की जो प्रोसेस है, आपका कफिंग हो रहा है वह बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर पहले जान लेते हैं कि कफ क्यों होता है। कफ के जो मेन 4 रीजन है वह इस तरीके के हैं। अगर शरीर में ज़्यादा ठंडी बढ़ गई है तो इनकी वजह से कफ होता है। अगर शरीर में ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो इनकी वजह से होता है। अगर हमारे फेफड़े की जो ताकत होती है वह कम हो गई है, फेफड़े ड्राई हो गए, तो उनकी वजह से कफिंग होता है हमें। अगर हमारे शरीर में ज़्यादा कफ बन गया है, ज़्यादा टॉक्सिन जम गया है, तो उनकी वजह से भी हमें कफिंग होता है। तो यह मेन 4 रीज़न है जिनकी वजह से हमें कफिंग होता है। तो दोस्तों, यहाँ पर यह 4 अलग अलग जो रीज़न है जिनकी वजह से हमें कफिंग हो रहा है, तो उनके सिम्टम भी आप में अलग अलग दिखेंगे। तो उनके हिसाब से, जैसे आपके सिम्टम है उनके हिसाब से आपको पता चलेगा कि कौन से रीज़न की वजह से आपको कफिंग हो रहा है। तो पहले आपको अपने सिम्टम जान लेने हैं, फिर आपका कौन सा रीज़न है वह जान लेना है। इनके बाद आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट के द्वारा इनकी ट्रीटमेंट करनी है। तो इसीलिए यहाँ पर हम अलग अलग रीज़न के लिए अलग अलग एक्यूप्रेशर पॉइंट्स आपको अलग अलग वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, जो पहला रीज़न है कि अगर शरीर में कोल्ड ज़्यादा बढ़ गई है, शरीर में ठंडी ज़्यादा बढ़ गई है, तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। जैसे कि हमें फीवर आता है ठंडी के साथ, यानी कि शिवरिंग फीलिंग आती है, हमें ठंड लगती है, वैसा फीवर होता है। इनके बाद हमें कफिंग होता है, हमारे शरीर में बहुत ही ज़्यादा कफ जम जाता है, हमें हेडेक होता है, हमारे नाक बंद हो जाते हैं, हमें रनिंग नोज होता है। तो अगर ऐसे सिम्टम है तो आपको पता चल जाएगा कि आपको जो कफ हो रहा है वह ठंडी की वजह से हो रहा है, आपके शरीर में ठंडी ज़्यादा बढ़ गई है। अभी जो दूसरा रीज़न है वह है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा गर्मी बढ़ गई है तो उनकी वजह से अगर आपको कफिंग हो रहा है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। जैसे कि आपको फीवर भी होगा, पर फीवर में आपको ठंडी नहीं लगेगी, आपको शिवरिंग फीलिंग नहीं होगी। आपको इनके साथ ज़्यादा प्यास लगेगी, थ्रस्ट लगेगा। इनके साथ जो कफ में लिक्विड निकल रहा है वह बहुत ही गाढ़ा होगा और पस जैसा होगा। तो आपको पता चल जाएगा कि अगर आपको कफिंग हो रहा है तो वह हीट बढ़ने की वजह से हो रहा है। अभी जो तीसरा रीज़न है वह है, हमारे लंग की ड्राइनेस बढ़ गई है, हमारे लंग की कैपेसिटी कम हो गई है। तो इनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। इसमें जो कफ निकलता है उसमें लिक्विड निकलेगा, वह बहुत ही कम मात्रा में निकलेगा लिक्विड। हमें फीवर होगा, पर फीवर हमें दोपहर के बाद ही आएगा। हमें जो स्पुटम निकलता है उसमें कभी कभी ब्लड भी आ सकता है। हमारा जो गला हो सूख जाता है और वह ड्राई हो जाता है। तो ऐसे अलग अलग सिम्टम अगर आपको हो रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी फेफड़े की कैपेसिटी कम हो गई है, फेफड़े में ड्राइनेस आ गई है। अभी जो चौथा रीज़न है वह है, अगर आपके शरीर में ज़्यादा कफ जम गया है तो उनके सिम्टम कुछ इस तरीके से होंगे। पहला तो आपके कफ में जो स्पुटम निकलेगा वह बहुत ही ज़्यादा मात्रा में स्पुटम निकलेगा, आपकी भूख मर जाएगी,
आप में चुस्ती आने लगेगी, आप पूरा पूरा दिन आलस में रहोगे, लेजीनेस फील करोगे। और यह कफ नॉर्मली विंटर में होता है, तो आपको पता चल जाएगा जो आपको कफिंग हो रहा है वो आपके शरीर में ज्यादा कफ की मात्रा बढ़ने की वजह से हो रहा है। तो दोस्तों आपने देख लिया कि अलग अलग रीजन में अलग अलग सिम्टम आपको दिखेंगे, तो इनके हिसाब से आपको पहले अपना रीजन फाइंड आउट कर लेना है। फिर इनके बाद वह रीजन के हिसाब से यहाँ पर मैं आपको जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताने वाला हूँ वह पॉइंट के द्वारा आपको ट्रीटमेंट करनी है। तो आपका कफ थोड़े ही दिनों में पूरी तरीके से गायब हो जाएगा। लंग्स में जो भी एक्स्ट्रा कफ जम रहा है वह पूरा क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम अलग अलग वीडियो में यह एक्यूप्रेशर पॉइंट से जानेंगे अलग अलग रीजन के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपको कफिंग, हमारे फेफड़े की कैपेसिटी कम हो गई है, हमारे फेफड़े में ड्राइनेस बढ़ गई है, इनकी वजह से हो रहा है, तो उनकी एक्यूप्रेशर थेरेपी से आप किस तरीके से ट्रीटमेंट करोगे। तो यहाँ पर हम अलग अलग एक्यूप्रेशर पॉइंट जानेंगे, इनका लोकेशन जानेंगे और यह पॉइंट को आपको किस तरीके से प्रेस करना है वह प्रोसीजर जानेंगे। तो फिर जान लेते हैं। तो दोस्तों जो पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट है वो फाइंड आउट करने के लिए आपको शोल्डर से थोड़ा अंदर आना है। तो वहां पर आपको उभरी हुई हड्डी मिलेगी। यह हड्डी से आप एक उंगली अंदर आओगे तो वहां पर हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट हमें मिल जाएगा। इसी तरीके से दूसरी साइड भी हमें पहले शोल्डर पर हाथ घुमाना है, फिर हाथ को अंदर लेते जाना है। जहां पर आपको उभरी हुई हड्डी मिलेगी, थोड़ा डीप में मिलेगी, यह हड्डी को पकड़ने के बाद आपको यह हड्डी से एक उंगली अंदर आना है। तो वहां पर हमारा पहला एक्यूप्रेशर पॉइंट मिल जाएगा। तो यह पॉइंट को हमें इस तरीके से सर्कुलर मोशन में 10 या तो 15 बार घुमाना है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज। फिर इनको पंपिंग करना है 10 या 15 बार, या तो फिर आप 2 से 3 मिनट के लिए यह पॉइंट को अच्छी तरीके से पकड़ के रखिए। तो दोनों साइड के पॉइंट को हमें एक्टिवेट कर लेना है। तो यह पॉइंट से हमारे फेफड़े की कैपेसिटी बहुत ही अच्छी तरीके से बढ़ जाएगी और हमारा कफ भी कम हो जाएगा। जो दूसरा पॉइंट है वह हमें पैर में मिलेगा। पैर की जो फुट की अंदर की सरफेस होती है वहां पर ऐसी उभरी हुई हड्डी होती है, प्रोमिनेंट हड्डी होती है। यह हड्डी का जो हाईएस्ट पॉइंट है, टीप है, उनको आपको पकड़ लेना है। फिर यह टीप से आपको एक उंगली नीचे आना है। तो वहां पर हमारा दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट हमें मिल जाएगा। तो यह पॉइंट को हमें थंब से इस तरीके से एक्टिवेट कर लेना है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में 10 या तो 15 बार घुमाना है। फिर इनको पंपिंग करना है, दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है। फिर इनको 2 से 3 मिनट के लिए दबा के रखना है। तो यह हो गया हमारा दूसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट कफ के लिए। तीसरा जो एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह हमें हाथ में ऊपर की सरफेस पर मिलेगा। इनके लिए पहले आपको अपनी रिस्ट लाइन फाइंड आउट कर लेनी है। रिस्ट लाइन का जो थंब साइड का पॉइंट है वह पॉइंट आपको नोट कर लेना है। फिर यह पॉइंट से आपको 2 उंगली ऊपर आना है। तो वहां पर हमें हमारा तीसरा एक्यूप्रेशर पॉइंट मिल जाएगा। रिस्ट लाइन फाइंड आउट कर लेनी है। फिर थंब साइड की जो एंड है रिस्ट लाइन का, वह एंड से आपको 2 उंगली ऊपर आना है। तो यह पॉइंट को भी हमें एक्टिवेट कर लेना है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे गोल गोल घुमाना है 10 या तो 15 बार। फिर इनको पंपिंग करना है, दबाना है, छोड़ना है, दबाना है, छोड़ना है 10 या तो 15 बार। फिर इनको 2 से 3 मिनट के लिए दबा के रखना है। इनके बाद के जो एक्यूप्रेशर पॉइंट है वह हमें थोरेसिक स्पाइन यानी कि फेफड़े के पीछे जो स्पाइन आता है, हमारे गर्दन के नीचे और कमर के ऊपर का जो स्पाइन होता है, जिनको थोरेसिक स्पाइन बोला जाता है, वहां पर मिलेगा। स्पाइन से आपको दोनों साइड पर 2 उंगली बाहर आना है। तो वहां पर आपको पॉइंट मिलेंगे। तो यह पॉइंट को हमें दबाना है। तो इनके लिए हम यहाँ पर टेनिस बॉल का इस्तेमाल करेंगे। अगर टेनिस बॉल का इस्तेमाल आप करोगे, सिंगल टेनिस बॉल का, तो एक साइड के पॉइंट पहले दबाओगे, फिर दूसरी साइड के पॉइंट आप दबाओगे। पर अगर दोनों साइड के पॉइंट आपको एक ही साथ में दबाना है तो इस तरीके से 2 टेनिस बॉल को आपको टेप से जोड़ देना है, ताकि एक ही साथ में आप स्पाइन के आजू बाजू के जो दोनों साइड के पॉइंट है वह एक ही साथ में आप दबा पाओगे। तो देख लेते हैं कि किस तरीके से आपको प्रेस करना है। तो पहले हम जान लेते हैं कि सिंगल टेनिस बॉल को हमें स्पाइन से बाजू पर 2 उंगली बाजू पर टेनिस बॉल को रख देना है। फिर हमारी बॉडी को इनके ऊपर घुमाना है। फिर दूसरी साइड स्पाइन से 2 उंगली बाजू पर फेफड़े के जो पीछे वाला थोरेसिक स्पाइन है वहां पर रख के फिर बॉडी को रोल करना है। अभी जो हमने टूल बनाया था 2 टेनिस बॉल को जोड़ के टेप से जोड़ के जो बनाया था, इनको हमें जो थोरेसिक स्पाइन है वहां पर यह टूल को रख देना है। फिर हमारी बॉडी को इनके ऊपर रोल करना है, ताकि फेफड़े के पीछे वाले जो सभी पॉइंट है वह अच्छी तरीके से एक्टिवेट हो जाए। दोस्तों यह पॉइंट बहुत ही इफेक्टिव है, क्योंकि यह सभी पॉइंट हमारे फेफड़े की जो स्टेमिना होती है उनको कंट्रोल करते हैं, वहाँ की एनर्जी को कंट्रोल करते हैं। इसलिए यह पॉइंट को हमें अच्छी तरीके से 2 से 3 मिनट के लिए प्रेस कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो पॉइंट
एक्सप्लेन किया है, डिस्कस किया है, वह सभी पॉइंट अगर आप रेगुलर प्रेस करोगे तो 2 या 3 दिन में आपका कफिंग का जो प्रॉब्लम है वह चला जाएगा। अगर आपकी लंग की कैपेसिटी कम हो गई है, इनकी वजह से आपके शरीर में जो कफ है वह निकल नहीं पा रहा है, उनकी वजह से आपको कंटिन्यूस कफिंग होता रहता है, तो इनकी प्रॉब्लम आपकी तुरंत ही सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों आशा रखता हूँ कि आपको मेरी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को फायदा मिल पाए। ऐसी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।